अंजुम जहां हाईटेक उर्दू न्यूज में आपका इस्तकबाल करती हूं। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। दोस्तों, आज आप सभी के लिए है एक खुशखबरी। अब आप आपका मनपसंद चैनल हाईटेक टीवी देख सकते हैं HTS, आरुया डिजिटल चॉइस नेटवर्क पर। इसके अलावा आप हमारे न्यूज अपडेट्स और प्रोग्राम्स देख सकते हैं फेसबुक और यूट्यूब पर। लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कीप वॉचिंग हाईटेक टीवी। बशीराबाद पुलिस ने एक शख्स को किया गिरफ्तार जिसने अपने ही मालिक के 75 लाख रुपए किए थे चोरी। कांग्रेस पार्टी के पास है कल तक का मौका, अगर वो उन्हें सीटें नहीं देंगे तो वो उन्हें हरा देंगे। यादव कमेटी का कांग्रेस पार्टी को चैलेंज। देवारा कुंडा से बीजेपी उम्मीदवार को टिकट ना मिलने पर बीजेपी कारकुनान ने किया नाराजगी का इजहार। अगर हम जीतेंगे तो किसानों के सभी मसाइल हल कर दिए जाएंगे, बीजेपी रुकने पार्लियामेंट बंडारू दत्तात्रेय का बयान। और शाहिनायतगंज पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर एम राजू को रिश्वत लेते हुए एसएपी ने रंगे हाथों किया गिरफ्तार। अब खबरें तफसील से। पेट बशीराबाद पुलिस स्टेशन में एक प्रेस मीट मुनक्किद की गई जिसमें ये बताया गया कि किसी घर में काम करने वाले मुलाजिम ने अपने ही मालिक के 75 लाख रुपए की चोरी की। तफसीलात के मुताबिक पुलिस ने डॉक्टर जाला बापू रेड्डी की शिकायत पर तहकीकात करना शुरू किया तो पता चला कि वो उनका ही मुलाजिम है जिसने चोरी की थी। पुलिस ने मीडिया से बात करते हुए तफसीलात बताई। बोल लेता था बेटा, बोल लेता था बेटा, बस जाओ ये ले, इतना स्टेप बाय स्टेप इतना आदि आदि आता है तो मैंने क्या ऐसे करा। ఏం చేద్దాం అనుకున్నాం, 75 లక్షలు తీసుకెళ్ళి సదాయిద్దాం అనుకున్నాం। 10 o'clock కి వికాస స్టెర్లింగ్ విల్లాస్ నుంచి ఒక కంప్లైంట్ వచ్చింది। సో విల్లా నెంబర్ 13 జాల బాపురెడ్డి అని చెప్పేసి, హీస్ ద ఓనర్ ఆఫ్ దట్ విల్లా। ఇంట్లో ఉన్నటువంటి ఒక 75 లాక్స్ క్యాష్, నెట్ క్యాష్ ఇంట్లో నుంచి మిస్ టెఫ్ట్ అయింది అని మనకు కంప్లైంట్ ఇచ్చారు। సో ఇది బేసిక్గా 16th రోజు ఆ బాపురెడ్డి గారు ఈ అమౌంట్ అంతా కూడా ఒక సేల్ ట్రాన్సాక్షన్, పొత్తూరులో ఉన్నటువంటి ఒక ల్యాండ్ డిస్పోజ్ చేస్తే వచ్చినటువంటి ఈ సేల్ కన్సిడరేషన్ అమౌంట్ని ఇంటికి తీసుకొచ్చి 16వ తేదీ రాత్రి ఇంట్లో పెట్టి 17th రోజు మార్నింగ్ ఎర్లీస్లో చూసుకుంటూనే అది కనిపించలేదు। సో ఎవరో ఇది థెఫ్ట్ చేశారు అని చెప్పి మన పోలీస్ స్టేషన్కి వచ్చి మన కంప్లైంట్ ఇవ్వడం జరిగింది। ఇమీడియట్గా ఏసీపీ పేట్ బషీరాబాద్ శ్రీనివాస్ గారి ఆధ్వర్యంలో డిఐ పేట్ బషీరాబాద్ సంతోష్ కుమార్ అండ్ అతనికి తో పాటు మా సిఐ మేజర్ గంగాధర్ అండ్ హిస్ క్రైమ్ టీమ్ అందరూ కూడా ఇమీడియట్గా, బికాజ్ ఇట్ ఈస్ ఎ వెరీ బిగ్ అమౌంట్, ఒక 2 టీమ్స్గా ఫామ్ అవ్వడం, తర్వాత మొత్తం సీన్ని విజిట్ చేసి మైన్యూట్గా అన్నీ కూడా స్టడీ చేయడం, స్టడీ చేసిన తర్వాత ఎవరెవరికైతే పాసిబిలిటీస్ ఉంటాయో అందరినీ కూడా మనము నోటీస్ చేసుకొని, లిస్ట్ అవుట్ చేసుకొని, వాళ్ళల్లో ఉన్న వాళ్ళని ప్రాపబుల్స్ని పికప్ చేసి ఇంట్రాగేట్ చేస్తే ఈ కంప్లైంట్ దగ్గర ఉన్నటువంటి డ్రైవర్ మన్నెం రవికుమార్, హీఈస్ నేటివ్ ఆఫ్ నిజామాబాద్, 33 ఇయర్స్ ఓల్డ్, అక్కడే ఉంటారు।
సో అతని మీద మనకు సస్పిషన్ రావడం, తర్వాత ఎంక్వైరీలో అతను కన్ఫెస్ చేయడము, కన్ఫెస్ చేసిన తర్వాత మనల్ని సీన్ కూడా లీడ్ చేశారు. ఎక్కడైతే దాని అమౌంట్ దాచిపెట్టాడు అక్కడికి వెళ్ళిన తర్వాత మన టీం మొత్తం ఎవరైతే ఈ ఐఓస్ ఉన్నారో అండ్ సూపర్వైజరీ ఆఫీసర్స్ వాళ్ళ ముందర మన వీడియోగ్రాఫ్ చేసేసి ఇంటాక్ట్ అమౌంట్ వితిన్ దాదాపు ఒక 6-7 అవర్స్లోనే మనము ఇది కేసు డిటెక్ట్ చేయడం జరిగింది. డ్రైవర్ ఎవరైతే ఉన్నారో ఈ అక్యూజ్డ్, ఇతను డిగ్రీ డ్రాప్ అవుట్ అని, వీళ్ళ నాన్న ఒక బిఎస్ఎన్ఎల్ ఎంప్లాయీ నిజామాబాద్లో, వీళ్ళు ఒక 5 మంది బ్రదర్ సిస్టర్స్ అవుతే ఇతను థర్డ్, మ్యారేజ్ అయింది, ఒక బాబు ఉన్నాడు. తర్వాత ఎక్కడ ఉద్యోగం రాక డాక్టర్ గారి దగ్గర ఉద్యోగంలో చేరి నిజామాబాద్లోనే ఉంటారు, మండే టు ఫ్రైడే నిజామాబాద్లోనే ఉంటారు. సో డాక్టర్ గారు అండ్ ఫ్యామిలీ ఎవ్రీ సాటర్డే సండే ఇక్కడికి రావడము, వాళ్ళతో పాటు ఇక్కడే 2 డేస్ స్టే చేసి మళ్ళీ మండే మార్నింగ్ వెళ్ళిపోతారు. సో ఇది ఇతను 4 ఇయర్స్ నుంచి డాక్టర్ గారి దగ్గర చేయడం, తర్వాత వాళ్ళ ట్రాన్సాక్షన్స్ అన్నీ చూడటము, అతనికి ఉన్నటువంటి ఫైనాన్షియల్ ప్రాబ్లమ్స్ వల్ల కానీ లేదు అని అంటే అమౌంట్ చూడటం వల్ల కానీ ఇలాంటి ఒక డిసిషన్ తీసుకొని నమ్మించి మోసం చేశారు ఈ కేసులో. సో అతని ముందరే ఆ రోజు 75 లక్షలు తీసుకొచ్చిన రోజు ఆ డ్రైవర్ కూడా ఇంట్లో ఉన్నాడు, అతని ముందరే తీసుకోవడం జరిగింది. आज कांग्रेस पार्टी की जानिब से यादव कमेटी को टिकट ना मिलने पर उन्होंने एहतजाजी धरना किया. इस मौके पर यादव कमेटी के सदर बी बाबूराव रेड्डी ने हमारे हाईटेक न्यूज से बात करते हुए तफसीलात बताते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी के पास कल तक का मौका है, अगर वो उन्हें सीटें नहीं देंगे तो वो उन्हें हरा देंगे. 6 सीट दी है, 1 MP सीट दी है, 1 MP सीट दी है और बीजेपी वाले 6 सीट दिए, कांग्रेस वाले 1 ही सीट दिए. हमारा यादव का परसेंटेज 18 है. యాదవ్ అండ్ కుర్మా పోతాస్ కుర్మా మిల్కే దోజనే మిల్కే 18% హై 18% హై. సో హమార జనాభా కే హిసాబ్ సే భీ లోగా దియే తో 24 సీట్ ఆనా హమారే కో 119 మే కూటమీ మే మే గయా తో భీ గయా కూటమీ మే గయా తో భీ 18 సీట్ ఆనా 18 సీట్ మే హమా ఏక హీ సీట్ దియే ఆ ఏ టిఆర్ఎస్ వాలే 6 సీట్ దియే ఏక ఎంపీ సీట్ దియే ఆల్రెడీ ఎంపీ రాజ్యసభ దియే మగర్ కాంగ్రెస్ వాళ్ళే 1 ही सीट दिए, वो भी मशीराबाद, वो भी यूथ कांग्रेस कोटे में दिए. हमारे भिक्षापति यादव है, तोटकूर जंगया एंड आर लक्ष्मण यादव, क्यामा मल्लेशा, इन लोगों को ने सिटिंग MLA से उन लोगों को भी सीट नहीं दिए. वही हमारा विनती है, हमारा बेमाश है, सीट कांग्रेस को वोट नहीं देते, वोट नहीं देते कांग्रेस वालों को, कांग्रेस वाले हराने का कोशिश कर. अरे इपड़ मन अगर हमारे को टिकट कल तक भी हम चांस दे रहे, अगर टिकट नहीं दिया तो कांग्रेस वालों को हराने का कोशिश है. उत्तम कुमार सारे लोगों से बात करें, उत्तम कुमार से और जाना रेड्डी से. उत्तम कुमार को हमारा लिस्ट दिए, जो जो पार्टी में काम करो सवालों के लिस्ट दिए, अभी लिस्ट लेके गए 21 आदमी का लिस्ट दिए, 21 आदमी के एक ही आदमी को सीट दिए. हम रिक्वेस्टेड कर रहे हैं हम लोग उत्तम कुमार और जाना रेड्डी को, अभी भी चांस है और कल तक भी है. हमारे लोग नामिनेशन डाल रहे हैं और बी फॉर्म दिए तो हम लोग हमारे को ये होता बोल के हम उन लोगों को चाह रहे हैं. इस बार इंतखाबात में सियासी पार्टियां अपनी अपनी पार्टी में नए चेहरों को जगह दे रही है, पुराने चेहरों को नजरअंदाज करते हुए. आज बीजेपी ऑफिस के करीब देवरा कुंडा से लालू नायक को टिकट ना मिलने पर बीजेपी कारकुनों ने नाराजगी का जाहिर करते हुए एहतजाजी धरना दिया. मैं लालू नायक देवरा कुंडा कॉन्स्टिट्यूएंसी से 2014 में मैं टीआरएस पार्टी से एमएलए कैंडिडेट पोटी किया हूँ, 40,000 वोट्स सिक्योर किया, वहाँ से CPI एंड कांग्रेस कैंडिडेट जीता, उन्हों TRS में चले गए, सिटिंग MLA लेवल के उनको TRS वाले MLA कैंडिडेट डिक्लेयर किया. मैं देख रहा था, मैं पब्लिक के सर्विस के लिए मेरा LIC डेवलपमेंट ऑफिसर नौकरी को छोड़ के पब्लिक के लिए आया डायरेक्ट सर्विस करने को. मोदी और प्रधानमंत्री जी मोदी जी, हमारा भारतीय जनता पार्टी प्रेसिडेंट ऑल इंडिया प्रेसिडेंट अमित शाह जी, उनका अभिवृद्धि एंड संक्षेम कार्यक्रम देख के मैं
बीजेपी पार्टी से देवरकुंडा से एमएलए कैंडिडेट अभ्यर्थित्व किया, मैं दरखास्त दिया। मेरे से स्टेट पार्टी अधिनायकत्व मुलाकात हुई, मेरे को प्रामिस भी की, बट अभी तक मेरा अभ्यर्थित्व करार नहीं हुआ, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। देवरकुंडा से मेरा अभ्यर्थित्व करार किए तो वहाँ से एमएलए जो भारतीय जनता पार्टी से एमएलए जीत के मैं आता हूँ। हमारा पूरा कार्यकर्ता है, उन लोगों को पूरा मनोभाव में रेस्पेक्ट दिया जैसा होता, मैं अभ्यर्थना कर रहा हूँ स्टेट पार्टी नायकत्व को, मेरा अभ्यर्थित्व करार करके जस्टिस करना बोल के नमस्कार कर रहा हूँ। धरना नहीं कर रहे, धरना छोटा जस्ट इंफॉर्मेशन थोड़ा थोड़ा सा आ रहा, इसलिए वो नहीं होना बोल के मैं जस्टिस होना बोल, नॉन लोकल वाले को देना देने का कुछ कुछ चल रहा बोल के कुछ आया, सिम्टम्स ऐसा लग रहा, इसीलिए मैं वो जस्टिस होना बोल के पूछ रहा हूँ। नाज़रीन, सिर्फ कुछ ही दिनों में असेंबली इंतखाब होने जा रहा है, जिसकी तैयारी करते हुए हर सियासी पार्टी आवाम से कई वादे कर रही है, जैसे सड़क की तामीर, पीने के पानी की सहूलियात तो दिगर। आज बीजेपी ऑफिस में मीटिंग से खिताब करते हुए बीजेपी रुकन पार्लियामेंट बंडारू दत्तात्रेया ने हमारे हाईटेक न्यूज से बात करते हुए कहा कि अगर वो जीतेंगे तो कृष्णा गोदावरी के पानी को खम्मम, नलगुंडा और दिगर इलाकों के किसानों को देंगे। उन्होंने आगे आवाम से हर मसले को हल करने का वादा किया। भारतीय जनता पार्टी अधिकार में आने के बाद हम लोग कृष्णा गोदावरी का जो पानी है उसको हम लोग अनुसंधान करते हुए नलगोंडा, खम्मम और पालमूर जिलों को किसानों को पानी देने का हम निर्णय किए हैं। और वैसे ही श्रीराम सागर एल्लंपल्ली प्रोजेक्ट, इसके ऊपर नौ बैरेज बांधकर करीब करीब 37 टीएमसी का पानी आधा करके 9 बैरेजेस के ऊपर निर्माण करेंगे। उसमें जो है एक गंडलपेटा बोल के, दूसरा ताड़पाल और तीसरा एदंडी और चौथा वेमला कुर्ती, पांचवा मेडमपल्ली और छठवा जो है जगन्नाथपुर और सातवा रंगा सागर और एक कुमरपल्ली और लास्ट जो है तिम्मापुर, ये सबके पास नौ बैरेज बांधकर किसानों को पानी का सौलभ्य देंगे। और वैसे ही भारतीय जनता पार्टी जो हमारा व्यवसाय है किसानों के बारे में, हम एक अलग से बजट लगाएंगे और साथ ही साथ जो एनसीडीसी द्वारा जो बकरी चराने वाले लोग हैं उन लोगों के लिए एक यूनिट को 20,000 से 50,000 तक उनको रायत देंगे। और वैसे ही भूदान पूषण पिल्ली में जो वहाँ पर स्वामी रामानंद तीर्थ विश्वविद्यालय विद्यालय है उसको हम विश्वविद्यालय के रूप में हम उसको आगे बढ़ाएंगे। और सारे जितने भी जो गवर्नमेंट के प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं, जितने भी जो है प्राइमरी स्कूल के जितने भी टीचर्स हैं, वो टीचर्स को एमएलसी में वोट का हक जो है उनको दिलाएंगे। और वैसे ही जितने भी गवर्नमेंट स्कूल के लड़के लड़कियां हैं उन लोगों को साइकिल देंगे, कॉलेज के विद्यार्थियों को स्कूटी देंगे। और जितने भी जो एग्रीकल्चर वर्कर्स है, जो सेल्फ एम्प्लॉय एमएनआरजीपी स्कीम में जो आते हैं, उन सभी लोगों को मॉर्निंग अल्पहार उनको देने का हम लोग निर्णय किया है। और वैसे ही तेलंगाना आंदोलन में जो अमर हुए उन फैमिलीज को हम लोग एक फैमिली को एक आदमी को सरकार का नौकरी देंगे।
और वैसे ही जो है ड्राइवर जितने भी है ड्राइवर्स के लिए ड्राइवर्स का एक वेलफेयर बोर्ड लगाएंगे और ड्राइवर हर जिला में एक एक ड्राइवर स्कूल चलाएंगे। ये हमारे भारतीय जनता पार्टी अधिकार में आने के बाद हम ये करेंगे। और वैसे ही टीआरएस पार्टी आज जितने भी जो वायदा किए वायदा पूरा जो है नहीं निभाया, पूरा फेल्यूर हो गया। तो इसलिए आज फिर एक बार सेंटिमेंट लेने के लिए आज कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आज तेलंगाना टीआरएस पार्टी को सरकार को कोई बचा नहीं सकता, पब्लिक बहुत खिलाफ है। तो इसलिए टीआरएस पार्टी नाजरीन आजकल अगर आपको पुलिस के पास कुछ मुकदमा दर्ज करवाने हैं या फिर हटाने हैं तो अपने पास रिश्वत की एक बड़ी रकम तैयार रखिए, क्योंकि आजकल जो रिश्वतखोरी के मामला पेश आ रहे हैं उससे तो यही लगता है कि अब पुलिस रिश्वत लेकर ही काम करेगी। जी हाँ नाजरीन, एक और वाकया रिश्वतखोरी का शाहिनायतगंज पुलिस स्टेशन में पेश आया। शाहिनायतगंज पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर एम राजू ने किसी मामले में एक आदमी से 10,000 रुपए रिश्वत का मुतालिबा किया। एसीबी ने एक मंसूबे के तहत एम राजू को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। अली भाई जर्रा हाथ अड़ो जर्रा बोलिए। आज शाहिनायतगंज का एसआई एम राजू एसीबी का रेडेंट पकड़ा गया। उन्होंने बेगम बाजार का एक व्यापारी के पास से 10,000 रुपीस ब्राइब लेने के टाइम पे उसको रेडेंट पकड़ लिया। वो 10,000 भी उसके पास से हम रिकवरी कर लिया। ये उमेश जायसवाल बोल के एक व्यापारी बेगम बाजार वाला दीपावली का टाइम पे वो शॉप ज़्यादा टाइम खुला रहने से इन्हों जाके फ़ोटो निकाल के उसको ऊपर पेटी केस डालता करके उसको डरा के 10,000 ब्रेक पूछा। इन्हों 10,000 आज लाने के लिए बोला तो उन्होंने पीएस ला के दे रहे। देने के टाइम पे हम रेड हैंडेड पकड़ के उसको केस कर रहे, एम राजू को ऊपर केस करके आज इन्वेस्टिगेशन कर रहे। ये पुलिस शाहिनायतगंज पुलिस स्टेशन एस आई एम राजू। सर जायसवाल के अलावा और कोई ऐसा कोई इन्वेस्टिगेशन में तो हमारे को कोई एक ही आदमी कंप्लेंट दिया उसके ऊपर ही केस हो गए। अभी बाकी लोगों के पास भी कोई है तो आके कंप्लेंट दे सकते हैं। मैलार्दवपल्ली पुलिस स्टेशन हदूद वट्टेपल्ली में चबूतरा मिशन के तहत 122 अफराद को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया, जो देर रात तक बाहर चबूतरों पर बैठकर वक्त जाया कर रहे थे। पुलिस ने इन्हें हिरासत में लेकर ये समझाया कि देर रात तक चबूतरों पर बैठना गलत है और उनके माँ बाप से ये गुजारिश की गई कि वो देर रात तक अपने बच्चों को घर से बाहर न छोड़े। సైబరాబాద్ కమిషనరేట్ పరిధిలో మైలార్దేవపల్లి పోలీస్ బుక్స్లో ఆపరేషన్ చెబుతరా రాత్రి 2 గంటలకు నిర్వహించడం జరిగింది. ముఖ్యంగా రాత్రి 12 గంటల తర్వాత చాలామంది పిల్లలు ఏం వర్క్ లేకుండా ఇక్కడ ఏమి పని లేకుండా కూడా తిరుగుతున్నారని మా దృష్టికి వచ్చింది. అందులో భాగంగా ఆపరేషన్ చెబుతరా చేపట్టి రాత్రి 2 గంటలకు ఎవరైతే తిరుగుతున్నారో వాళ్ళందరినీ కూడా తీసుకురావడం జరిగింది. 120 మంది పిల్లల్ని తీసుకురావడం జరిగింది. వారి పేరెంట్స్ని కూడా పొద్దున పిలిపించి వాళ్ళ పేరెంట్స్ సమక్షంలో వారి కౌన్సిలింగ్ చేయించడం జరిగింది. ముఖ్యంగా రాత్రి టైంలో ఇట్లా తిరగడం వల్ల వాళ్ళు డిఫరెంట్ బ్యాడ్ వైసెస్కి గురవుతున్నారు. ముఖ్యంగా ఆల్కహాల్ కావచ్చు, గాంజా కావచ్చు, గుట్కా కావచ్చు, ఇటువంటి వాటికి వాళ్ళు బానిసలయ్యి తర్వాత డిఫరెంట్ కేసెస్లలో ఇన్వాల్వ్ అవుతున్నారు. చైన్ స్నాచెస్, స్టాబింగ్స్, మర్డర్స్ ఇటువంటి దాంట్లలో ఆ ఉద్దేశంతో పిల్లలందరినీ కూడా పిలిచి రాత్రి టైంలో అనవసరంగా తిరగొద్దు అని వాళ్ళకి, అదేవిధంగా వాళ్ళు వాళ్ళ చదువు పైన వాళ్ళ జాబ్ పైన కాన్సన్ట్రేట్ చేసి వాళ్ళకి వాళ్ళ పేరెంట్స్కి అందరికీ మంచి పేరు తీసుకురావాలని మేము అందరికి చెప్పడం జరిగింది. దీంట్లో రాత్రి మనం తీసుకొచ్చిన వాటిలలో ఒక 5 పైన ప్రీవియస్ కేసు ఉన్నట్టు తెలుస్తుంది మనకు. చైన్ స్నాచింగ్ కావచ్చు, లేకపోతే దొంగతన కేసెస్ ఉన్నట్టు తెలుస్తుంది. వాళ్ళని మనం ప్రత్యేకంగా వాళ్ళని బైండ్ ఓవర్ చేసి వాళ్ళకి మన ఏరియాలో మళ్ళీ రాకుండా, శంషాబాద్ ఏరియాలో మళ్ళీ రాకుండా వాళ్ళపైన స్ట్రిక్ట్ యాక్షన్ తీసుకుంటాము. ఈ విధంగా మనకు మళ్ళీ
ఇట్లా 12 గంటల తర్వాత మళ్ళీ పిల్లలు దొరికినట్టయితే వాళ్ళ వెహికల్స్ కూడా సీజ్ చేసి కంపల్సరీ వాళ్ళపైన కేసెస్ బుక్ చేయడం జరుగుతుంది. వాళ్ళకి వార్నింగ్ ఇచ్చి, పిల్లలకు వార్నింగ్ ఇచ్చి వదిలేయడం జరిగింది. ఈ సందర్భంగా అందరికీ మేము విజ్ఞప్తి చేసేది ఏంటంటే, రాత్రి 12 తర్వాత ముఖ్యంగా అనవసరంగా బైక్లు తీసుకొని రైడింగ్ అని చెప్పేసి వెళ్ళి అనవసరమైన కేసెస్లలో ఇన్వాల్వ్ కావద్దు. వాళ్ళ పేరెంట్స్ కూడా వాళ్ళ పిల్లల్ని కంట్రోల్లో ఉంచాలని మేము పేరెంట్స్ అందరినీ కూడా విజ్ఞప్తి చేస్తున్నాం. आज उर्दू घर में सुन्नी उलेमा की जानिब से एक मेलादुन्नबी के मौके पर एक प्रोग्राम मुनाकिद किया गया, जिसमें क्विज कंपटीशन और एसे राइटिंग और तकारीर में हिस्सा लेने वाले तुलबा व तालिबात में इनामात तकसीम किए गए। ये प्रोग्राम मौलाना हामिद हुसैन सत्तारी के जेरे निगरानी में किया गया। इस प्रोग्राम में मेहमान खसूसी की हैसियत से वहीद अहमद, मुफ्ती मस्तान अली कादरी, हफेज साबर पाशा कादरी और डॉक्टर फसीउद्दीन निज़ामी, डॉक्टर सूफी अब्दुल वसी, मौलाना असदुल्ला कादरी और दीगर शामिल थे। खुसूसन यहाँ पर मैं और आप जो मकसद के लिए यहाँ पर आए हैं, सिर्फ ये आवाज फंक्शन है जो सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनवान पर तहरीरी तकरीरी मुखादे रखे गए, लेकिन इस बाबरकत महीने की जो फजीलत है वो नहीं जान सकता है जो मेरे और आपके آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، خصوصاً میرے آقا کی ایک چھوٹی سی عظمت کو میں بیان کرتا چلوں۔ خیر، سب سے بڑی یہ چیز ہے کہ میرے آقا کا دنیا میں تشریف لانا ہی، لانے سے پہلے ہی جو برکتیں یہاں پر دنیا میں آئی ہے، خصوصاً کسی عورت جب حاملہ ہوتی ہے اس کو جو تکلیفیں ہوتی ہیں، لیکن میرے آقا کی والدہ محترمہ اماں جان بیوی امینہ کو بلا کوئی تکلیف کے اللہ کے فضل و کرم سے میرے آقا کی پیدائش اور ولادت ہوئی۔ اور خصوصاً جس وقت میرے آقا اس دنیا میں تشریف لائے، آج سے 1450 سال پہلے، میرے اور آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا ہی اللہ نے یہ بتلا دیا کہ دیکھو میں نے اپنے پیارے بندے کو زمین پر بھیج دیا ہے، تم آج وہ پتھر کی پوجا آپ نہیں کر سکتے۔ اور ایک، کیونکہ یہاں پر میرے سے زائد علوم والے لوگ یہاں پر موجود ہیں، یہاں پر معزز شخصیتیں موجود ہیں جن کا بیان آپ سننا چاہتے ہیں، لیکن ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بتا دوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ، خصوصاً میں آپ کو ایک چھوٹا سا ان کا رتبہ ایک چھوٹی بات پر رکھ کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا، کیونکہ ایک دفعہ کا واقعہ ہے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نماز کی اذان دینے کے لیے کعبہ شریف پر جب کعبے کے اوپر چڑھے اور اذان دینا چاہتے تھے، لیکن وہ ہمیشہ کعبے کو رخ بنا کر اذان دیا کرتے تھے، لیکن اس بار کعبے کے اوپر چڑھ کر اذان دینا چاہ رہے تھے، لیکن انہیں سمجھ میں نہیں آیا کہ کس طرف رخ کر کر اذان دوں۔ اللہ بہتر جانتا ہے اللہ نے میرے آقا کو کتنا بڑا درجہ دیا ہے، آپ یہاں سے اندازہ لگائیے۔ کیونکہ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ پریشان تھے آخر رخ کس طرف کروں، اسی وقت میرے آقا کی نظر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ پر پڑی، تو میرے آقا نے آواز دی، اے بلال آپ میری طرف رخ کر کر اذان دو۔ تو الحمدللہ آپ دیکھیے اللہ کے نبی کی کیا رتبہ، ان کی کیا عظمت ہے، اور اللہ نے میرے اور آپ کے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمۃ للعالمین بنا کر اس دنیا میں بھیجا ہے۔ تو ہمیں اللہ نے ہمارا دنیا، ہم پیدا ہوئے ایسے نبی کہ ہم امتی ہے، بس اس سے زیادہ ہم اور زیادہ ہمیں خوشی کی بات نہیں، میرے آقا کے امتی ہونا ہی ہمارے لیے باعث سے فخر ہے۔ اور الحمدللہ ہم ایسے آقا کے امتی ہیں جن کا آنا اس دنیا کو تمام بت پرستی سے، تمام باطل قوتوں کو اللہ کے نبی نے نکال کر آج اگر سب سے بڑا اس دنیا میں اگر مذہب ہے تو میرے آقا کا دین ہے، اور مسلمان اس دنیا میں سب سے بڑا مذہب کہلانے والا مسلم مذہب ہے، اور الحمدللہ اسلام کو ماننے والے اس دنیا میں ہیں، اور جگہ جگہ میرے آقا کی دین کی تبلیغ اللہ کے فضل و کرم سے ایسی ہوئی کہ میں سمجھتا ہوں دنیا میں کوئی کونا نہیں جہاں سے اللہ اکبر کی گونج نہ آئے۔
अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस बात का फख्र है कि हम ऐसे नबी की उम्मत में आए। अल्हम्दुलिल्लाह खुसूसन यहाँ पर जो मौजूद मेहमानान है, जहाँ तक सुन्नी उलमा बोर्ड का ताल्लुक है, वो काबिल मुबारक बात है। वो बोर्ड जो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे आखा की शान, मेरे आखा की अजमत, मेरे आखा की सीरत, मेरे आखा की हयात पर जो जो मासूम नौनिहाल तालिबे में जगाता है, काबिल मुबारकबाद है। वो बोर्ड जो आखा के नाम पर एक बड़े पैमाने पर जो अवार्ड तकसीम किया जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत बड़ा काम है। क्योंकि बचपन से ही मुझे इस बात की आदत थी कि मैं खुद भी सीरत तैयबा। आने वाले इंतखाब को लेकर एमआईएम पार्टी के उम्मीदवार जाफर हुसैन मेराज और दिगर ने मिलकर नामपल्ली, अहमदनगर और दिगर इलाके का पैदल दौरा करते हुए आवाम से मुलाकात की और आवाम ने गुलपोशी करते हुए उनका इस्तकबाल किया। आज शाम में नामपल्ली असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी का दौरा मल्लापल्ली डिवीजन में चल रहा है, जो नोबल जंक्शन से स्टार्ट हुआ, फीलखाने के अंदर मिस्किन शाबाग, ये तमाम इलाके में हम डोर डोर कैंपेनिंग के लिए आए हैं। अभी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, कल अल्लाह के फजल व करम से मैंने अपना नामिनेशन दाखिल किया है बहसियत मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन उम्मीदवार। ये मेरा दूसरा टाइम है, अल्लाह सुबहाना व तआला ने मुझे मौका दिया है, तो मैं अब जो डोर टू डोर दौरा कर रहा हूँ, अल्लाह के करम से मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की इतनी ज़्यादा मकबूलियत है नखीब मिल्लत और हबीब मिल्लत की क़्यादत के अंदर, ये अल्लाह का करम है। तो मैं तमाम आवाम से दरख्वास्त करता हूँ, 7 दिसंबर को अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस का निशान पतंग है, आप पतंग के पटंग पे पतंग का बटंग दबाकर आप मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन को भारी अक्सरियत से कामयाब करिए। मेरे साथ में नुमाइंदा कारपोरेटर इकबाल साहब, मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के सदर मोतमदीन एक्टिव वर्कर, तमाम के तमाम मौजूद है। ये अल्लाह का करम है, जहाँ पर भी दौरे हो रहे हैं मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के चाहने वाले वहाँ पर आ जा रहे हैं, बड़ी खुशी की बात है। और आवाम घर के बाहर निकल कर इस्तकबाल कर रही है, ये भी बहुत अच्छी बात है। तो मैं आपके चैनल से के ज़रिए से मैं आवाम से दरख्वास्त करता हूँ, 7 दिसंबर को जुमा है, अवले वक्त निकलिए और अपनी पार्टी के उम्मीदवार को हक़ में वोट दीजिए। मजलिस का निशान पतंग है, पतंग के बटन पर वोट दबाइए। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन खबरें और भी हैं, फिलहाल लेते हैं मुख्तसर सा वक्फा। हाईटेक फर्निशिंग वर्ल्ड, वर्टिकल ब्लाइंड्स, वेनेशियन ब्लाइंड्स, रोलर ब्लाइंड्स, इंटीरियर ब्लाइंड्स, ऑफिस ब्लाइंड्स, ऑल काइंड्स ऑफ ब्लाइंड्स अवेलेबल हियर, सर्विस एट योर डोरस्टेप। Our address, Mehdipatnam Road, Talagadda, Hyderabad. Please contact on this number 9700214737. दोस्तों, आज आप सभी के लिए है एक खुशखबरी। अब आप आपका मनपसंद चैनल हाईटेक टीवी देख सकते हैं HTS, RVR डिजिटल चॉइस नेटवर्क पर। इसके अलावा आप हमारे न्यूज अपडेट्स और प्रोग्राम्स देख सकते हैं Facebook और YouTube पर। लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कीप वॉचिंग हाईटेक टीवी। वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। राजेंद्र नगर इलाके में TRS पार्टी के कायदे ने घर घर जाकर वहां के आवाम से मुलाकात की और कार के निशान को वोट देकर TRS को कामयाब बनाने की अपील की। इस मौके पर मल्लेश, नरसिम्हा, सुरेश गौड़, संपत, मुधीराज और दिगर शामिल थे। బ్రహ్మాండంగా స్వాగతం పలకడం జరిగింది. ఎక్కువ మటుకు మన మైనార్టీ సోదరమాలు ఖచ్చితంగా ఎమ్మెల్యే గారిని గెలిపిస్తామని చెప్పి కారు గుర్తుగా ఓటేస్తామని చెప్పి చెప్పడం జరిగింది. ఎందుకంటే మైనార్టీ సోదరమాలకు
తెలంగాణ ప్రభుత్వం ఎన్నో సంక్షేమ పథకాలు చేసింది, అభివృద్ధి చేసి చేయడం జరిగింది. మరి ఇక్కడ క్రాస్ సందర్భంలో గతంలో ఏమీ డ్రైనేజ్ కానీ రోడ్స్ కానీ వాటర్స్ కానీ ఏం లేకుండే ఇప్పుడు మిషన్ భగీరథ కింద ఇంటింటికి వాటర్ కలెక్షన్స్ కానీ రోడ్స్ కానీ డ్రైనేజ్ కానీ బ్రహ్మాండంగా డెవలప్మెంట్ చేయడం జరిగింది. కాబట్టి మరి ఆ డెవలప్మెంట్ అభివృద్ధిని చూసి ఓటేస్తామని ప్రకాష్ గౌడ్ను అధిక మెజార్టీతో గెలిపిస్తామని చెప్పి మైనార్టీ సోదరులు ఇక్కడ ఎస్సీ వాళ్ళు బీసీ వాళ్ళు అందరూ కలిసి ఈ గ్రామం మొత్తం ఐక్యతగా ఉండి బ్రహ్మాండ మెజార్టీతో గెలిపిస్తామని చెప్పి కోరుతా ఉన్నాము. మరి వాళ్ళు అలా స్వాగతం చూస్తే మేము ఎక్కువ మెజార్టీతో గెలుస్తామని చెప్పి మేము కూడా అనుకుంటా ఉన్నాము. కళ్యాణ లక్ష్మి కానీ షాది ముబారక్ కానీ ఎక్కువ మంటే ఇక్కడ తీసుకున్న ఉన్నారు. పింఛన్ ఉద్యోగ పింఛన్ కానీ ఆసర పింఛన్ కానీ ఒంటరి ఎమ్మెల్యే విషయం కానీ అన్ని రకాల తీసుకొని షాది ముబారక్ ఎక్కువ సంఖ్య ఇక్కడ తీసుకున్నారు. కాబట్టి వాళ్ళు మేము ఓటేస్తాము ఎమ్మెల్యే గారికి కేసీఆర్ గారికి ఖచ్చితంగా ఓటేస్తామని చెప్పి చెప్తా ఉన్నారు. మరి ఆ ఊపు చూస్తే మరి బ్రహ్మాండంగా ఎమ్మెల్యే గారు బాధ మెజార్టీతో గెలుస్తారని చెప్పి మేము ఆశిస్తా ఉన్నాము. ఇప్పుడు మాలకి గారు ఇక్కడ ఇందుమే బోల్తే మేరే దర్గా ఖలీజ్ ఖాన్ కే భాయోంకు బహనోంకు బహుత్ గుజారిష్ కర్ రహా హూం. ఆజ్ దర్గా ఖలీజ్ ఖాన్ కే ఎమ్మెల్యే సాహబ్ కే బహుత్ బడా జల్సా హువా. ఆజ్ ఎమ్మెల్యే సాహబ్ జో కామా కరే వో సిసి రోడ్ రహేందో అండర్ గ్రౌండ్ డ్రైనేజ్ రహేందో ఔర్ మైనారిటీస్ కో 12% ఔర్ దియే హై ఔర్ కళ్యాణ లక్ష్మి భీ దియే హై ఔర్ షాదీ ముబారక్ ఔర్ పింఛన్ సబ్ జనంకు ఇస్సే పహలే 200 రూపాయ పింఛన్ థా అభి 1000 రూపాయ పింఛన్ దేకే సబ్ మా భయనంకు సబ్ జనంకు పింఛన్ మిల్ రా అభి సబ్ లోగ్ ఖుషి హై హమ్ లోగోంకు బస్తీ మే ఫిర్ రహే తో హమ్ లోగ్ సబ్ లోగ్ ఆకే ఖుషీ సే హమ్ ఆకే ఆగే బఢేంగే ఆప్కో ఆగే బఢేంగే. రాజేంద్ర నగర్ మే జెండా లహరానే కా ఆజ్ పక్కా హై. టీఆర్ఎస్ జెండా లహరాతీ టీఆర్ఎస్ పార్టీ జీతీ కేసీఆర్ సీఎం బనేంగా హమారే బీసీ కోటా మే హమారే ప్రకాష్ గౌడ్ సాహబ్ మంత్రి బనేంగా ఔర్ డెవలప్మెంట్ ఔర్ ఆగే బడాకే ఔర్ డెవలప్మెంట్ బహుత్ కుచ్ కర్నే కా హై బహుత్ కుచ్ కరేంగే ఆప్ కామయాబ్ రహేంగా. జై తెలంగాణ. యూత్ కే వాస్తే బహుత్ బడా హమారే ప్రకాష్ సాహబ్ కభీ భీ గయే తో ఘర్ కు గయే తో ఆది రాత్ కు భీ హమారే కాన్స్టిట్యూన్సీ మే రహేంగే. యూత్ కు కుచ్ భీ కామ్ పడే తో ఆగే బడేంగే. అన్ఎంప్లాయ్మెంట్ జో భీ హై ఔర్ లోన్స్ భీ హై ఎస్సీ ఎస్టీ మైనారిటీస్ కు లోన్స్ భీ హై సబ్ దిలానే కా కోషిష్ కర్ రహే హై. అబ్ తలక్ దిలాయే అభీ భీ ఆగే భీ దిలానే కా కోషిష్ మే హై సబ్ కు సబ్ కు దిలానే కా కోషిష్ కర్ రహే హై. आज आने वाले असेंबली इंतखाब को लेकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और राजेंद्र नगर हलके के उम्मीदवार मिर्जा रहमत बेग और दिगर ने मिलकर ओवैसी हिल अंसारी रोड शेख की मस्जिद और दिगर इलाकों का पैदल दौरा करते हुए आवाम से मुलाकात की और पतंग के निशान को वोट देकर मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की. मजलिस को वोट दीजिए, पतंग का निशान है, अपनी पार्टी को कामयाब करिए. अस्सलाम वालेकुम. सलाह 7 दिसंबर को भाई याद रखिए. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. अपनी पार्टी को कामयाब करिए और याद रखिए. अस्सलाम वालेकुम भाई, सबको बोलिए. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. दुआ फरमाइए. अस्सलाम वालेकुम. कामयाब कर नाजरीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक ऐसी सियासी जमात है जो सिर्फ इंतखाबात के वक्त ही नहीं बल्कि साल के 365 दिन आवाम के बीचों बीच नजर आती है उनके मसाइल हल करते हुए, जिसकी वजह से वो हर वक्त आवाम की दुआओं में शामिल रहते हैं. मंजूर अली खान ने एक जलसे से खिताब करते हुए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की सताइश की और उन्हें कामयाब बनाने की आवाम से अपील की. चाहे रुकने असेंबली हो या रुकने पार्लियामेंट हो, करते हैं ना भाई? हाँ करते हैं भाई. क्यों करते हैं भाई? ये वो रिश्ता है, ये वो भरोसा है जो
سالار ملت نے اپنی بے باک نمائندگی اور حضور اندیش قیادت کے ذریعے آپ میں اور مسجد اتحاد المسلمین میں قائم کیا. اس رشتے کی مضبوطی کے لیے مسجد اتحاد المسلمین کو آپ کے پہلے سے زیادہ تعاون، سرپرستی اور دعاؤں کی سخت ضرورت ہے میرے بھائی. موجودہ حالات اس وقت دشمن ہمارا ترقی کے نام پر ہمیں انتشار پھیلانے آ رہا ہے. ان کو بتائیے کہ آپ 4.5 سال سے ترقی کی راہ پر چل رہے ہیں. اس تلنگانہ ریاست کا جب نیا عمل میں لایا گیا تھا ہزاروں خدشات کے بیچ میں یہ ریاست بنی تھی. کیا ہوگا مسلمانوں کا، کیا ہوگا معاشی، کیا ہوگا اس کا، کیا ہوگا، لیکن آپ نے دیکھا مسجد اتحاد المسلمین کی دور اندیش قیادت نے اپنا مکمل تعاون کرتے ہوئے نہ صرف ریاست کی ترقی کو برقرار رکھا بلکہ مسلمانوں کے حالات زندگی میں تبدیلی لانے کے لیے سینکڑوں اقدامات کروائے. اس مرتبہ یہ کانگریس اور اس کے حوالی تبدیلی ترقی کے نام پر آپ پہ. ناظرین، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ 7 دسمبر کو تلنگانہ میں اسمبلی انتخاب ہونے والا ہے، جس کی تیاری کا آغاز مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہو چکا ہے اور مجلس کے امیدواروں نے پرچہ نامزدگی داخل کرنا بھی شروع کر دیا ہے. اے آئی ایم آئی ایم کے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی نے حلقہ چندرائن گٹہ سے پرچہ نامزدگی داخل کرنے کے بعد ایک بڑی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی. اس موقع پر ہزاروں کی تعداد میں مجلس کے چاہنے والے نظر آئے. آج سی پی آئی ایم پارٹی کی جانب سے ایک ریلی نکالی گئی. اس ریلی سے خطاب کرتے ہوئے سی پی آئی ایم امیدوار این ایم لکشمی کمار نے ہمارے ہائی ٹیک نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اب تک کی سیاسی پارٹیوں نے حلقے نامپلی کے کسی بھی مسائل کو حل نہیں کیا، اگر وہ جیتیں گے تو سارے مسائل حل کر دیں گے. اس موقع پر کئی سی پی آئی ایم پارٹی کے ممبرز نظر آئے. سب کو ہمارا طرف سے گزارش ہے، یہ نامپلی کانسٹیٹیوئنسی میں ابھی تک کتنے ہی سالوں سے اسمبلی کانسٹیٹیوئنسی اس میں رہ کے اسمبلی رہ کے بھی اپنے اتنے سالوں سے کوئی مسئلہ کلیئر نہیں ہوا. ابھی تک کتنے کی مسالہ ہیں، بہت ہے. ابھی تک کون سا بھی پارٹی نہیں کرے سے بی جے پی اور کانگریس پارٹی اتنے سالوں سے تلگو دیشم بھی اتنے سالوں سے کام کرے سے کر سکے ہیں، ابھی تک کوئی کام نہیں کرے. وہ کام ہم کر کے بتاتے ہیں. ہم کو ایک موقع دے دیجئے. ایک ہم لوگ آتے مذہب سے واسطے سے نہیں آتے، انسانیت سے آتے. ہم لوگ آپ کو ایک بار ہمارے کو ووٹ دیجئے، موقع دیجئے. ہم کیا ہے نامپلی کانفرنس کا کیا ہے کر کے بتاتے بول کے آپ لوگ شکریہ ادا کر رہا ہوں. بہوجن لیفٹ فرنٹ کے طرف سے سی پی ایم پارٹی کا امیدوار نامپلی کانسٹیٹیوئنسی سے این کے ایم ایل لکشمی کمار آج کانٹیسٹ کر رہے ہیں.
क्योंकि आज तेलंगाना असेंबली इलेक्शन जो है अभी 9 महीने का चांस है। केसीआर साहब जो है 9 महीने पहले ही असेंबली को रद्द करके सामने इलेक्शन लाए सो है। इसी वजह से आज केसीआर साहब को एक खौफ है, एक डर है, अगर 5 साल के बाद इलेक्शन करवाए तो हम लोग हार जाते बोल के वो डर के वजह से उन्होंने इलेक्शन में पहले लाए सो है। मगर आज केसीआर साहब का टीआरएस पार्टी जो है वो बुरी तरीके से हारने वाला है बोल के हम बताने वाले हैं, क्योंकि सीपीएम पार्टी के तरफ से हम सत्ता में रहने दो या नहीं रहने दो, आवाम का जो मसाइल है हर दिन 365 दिनों में कंपलसरी आवाम के लिए हम लोग कोशिश करे सो है, उसके लिए सामने करे सो है मसाइलों के ऊपर। इसी वजह से हम आवाम को अपील करते हैं कि सीपीएम पार्टी को हथौड़ी धरंती तारे के निशान पर वोट डालना बोल के रिक्वेस्ट करते हैं। उसके साथ साथ केसीआर साहब जो वादा करे वो एक वादा भी आज तेलंगाना में अमल में नहीं लिया, खासकर डबल बेडरूम लातुम बोल के बोले थे और एक माइनॉरिटी लोगों को 12% रिजर्वेशन दे तुम बोल के वादा करे थे। 12% रिजर्वेशन का जो है असेंबली में रिजोल्यूशन पास करके सेंट्रल गवर्नमेंट को भेज दिया, आज तक मोदी साहब से एक लफ्ज भी आज तक नहीं पूछा 12% रिजर्वेशन का क्या हुआ बात बोल के आज तक नहीं पूछा। इसी वजह से हम केसीआर साहब इधर माइनॉरिटीज को धोखा दिया, इधर पूरा आवाम को धोखा दिया, इसी वजह से उनको साथ देने वाला एमआईएम पार्टी भी है। आज 3 साल 4 महीने में एक बार भी हमारा 12% रिजर्वेशन क्या हुआ, नहीं तो डबल बेडरूम का घर क्या हुआ बोल के आज तक एक सवाल भी नहीं करे। इसके साथ साथ दोनों को हराना बोल के कांग्रेस का जो फिरोज खान साहब है कौन सा पार्टी में रहते नहीं मालूम, 4.5 साल कहां रहते नहीं मालूम, इलेक्शन के पहले 6 महीने पहले आ जाते उसके बाद में हमारे वोट दो बोल के बोलते। इसी वजह से हम दावेदार यहाँ पर नामपल्ली कांस्टेंसी का कौन है बोले तो सीपीएम पार्टी है, सीपीएम पार्टी के लिए वोट देना बोल के हम आवाम के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं। आज गांधी भवन में मीटिंग के दौरान साबिक रुकने पार्लियामेंट हनुमंत राव ने मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस पार्टी की जानिब से होने वाले रोड शो की तफसीलात बताई कि नलगुंडा, यादगीर गुट्टा और दीगर जगहों पर जाकर वो रोड शो करेंगे। इन्होंने तफसीलात से वाकिफ करवाया। इंदिरा विजय रतन के साथ ये तीसरा रोड शो चलने वाला है, कल आखिरी है दिन नॉमिनेशन का। अब तक मैं 4-5 दिन ही सोचते रहोगा, हर आदमी टिकट के चक्कर में थे, लोग अपना अपना मौका काम करने का टिकट हासिल करने के वास्ते बैठे थे। कल के बाद किसी को काम नहीं है, हर एक आदमी अपना कॉन्स्टिट्यूंसी में जाता, मेहनत करता, महाकूटमी वालों को जिताने का काम करता। उसी से आजाद इंदिरा विजय रतन का यात्रा भी शुरू हो रहा। 20 तारीख के दिन सुबह में 10:30 बजे निकलूंगा और हमारे काम पर रोड शो वलीगोंडा बोल के मोनगिर के असेंबली सेगमेंट में पड़ता नलगोंडा डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ 12 बजे जाऊंगा, 3 बजे तक वहाँ भाषण रोड शो करूंगा। उसके बाद 3 बजे निकल के यादगीर गुट्टा जो आलियर कॉन्स्टिट्यूंस में पड़ता, वहाँ का डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है हमारे भिक्षमय गौड़, वहाँ पर भी बात करूंगा। उसके बाद नाइट और यादगीर गुट्टे में सो जाऊंगा। सुबह में फिर 10 बजे निकल के चनगांव जाऊंगा 12 बजे से 3 बजे तक। उसके बाद वहां से निकल के सिरसिला जो केटीआर का असेंबली सेगमेंट है सिरसिला में जाऊंगा, वहां पर भी 5 बजे से 8 बजे तक रोड शो स्ट्रीट कॉर्नर मीटिंग होगा। उसके बाद हमारे वेबलवाड़े में सो जाऊंगा, सुबह में निकल के हमारे मेरचल आऊंगा जो मेरचल में रोड शो करूंगा। 23 तारीख के दिन हमारी लीडर हमारी नेता सोनिया गांधी आने वाली है, उनके वजह से तो तेलंगाना मिला। जो वादे करते कांग्रेस वो वादा निभाते, केसीआर के जैसे झूठे वादे नहीं करते। केसीआर के वजह से सोनिया गांधी तेलंगाना नहीं दी, आवाम नौजवान खवातीन सब लोग जान की कुर्बानी दिए, 1200 लोग मरे भैया। वो देखने के बाद सोनिया बोली नहीं मुझे मालूम है आंधा में नुकसान होता, उसके बावजूद भी बोले
मैं वादा करा करीमनगर में वादा निभाई। यही बात जब भी बोला पार्लियामेंट में बिल पास होने के बाद, भाई सोनिया गांधी को बुलाओ, सिकंदराबाद परेड ग्राउंड पे 5 लाख लोगों को जमा कर तुम बोला। उस वक्त थोड़े लोग सोनिया गांधी का मीटिंग बनाने नहीं दिए। अगर सोनिया गांधी का मीटिंग होता था बराबर हम जीतते थे। इस वजह से देखो मैं वादा नहीं पाया। अब आपका काम है, मुझे मालूम है आंधा में नुकसान होता, मगर नौजवान खवातीन अपनी जान की कुर्बानी दे रहे, जान बहरा रहे। जब तक तेलंगाना नहीं बनेगा हमारी फ्यूचर नहीं है, हमारे भविष्य नहीं है। हमारे आने वाले दिनों में हमारा नस्ल का क्या होगा, हमारी जिंदगी क्या होगा। इसी वजह से थी तो सोनिया गांधी हमारे मेडजल में आएंगी। उनकी बात सुनने के बाद मैं समझता हूँ महाकूटमी हर वर्कर हर लीडर जीतेगा। आने वाले दिनों में कांग्रेस का झंडा लहराएगा और जो लोग जो भाई लोग उनके साथ जो महाकूटमी की वजह से थोड़ा नुकसान हुआ, आज बड़े लोग आए, नारायण स्वामी आया, टीके शिव कुमार आया, ये लोग बातचीत कर रहे। आवाम बोल रही अरे भाई तुम मिलके रहो हम वोट डालेंगे, तुम लड़ो रखो बोल रही। तुम विश्वस्त है आवाम के खातिर तो अभी हमारे जो लोग जो नामिनेशन डाल रहे हैं रिबल, वो रिबल वालों को समझाने की कोशिश करेंगे। मैं जहां तक समझता हूँ रिबल वाले सब हटेंगे और कांग्रेस का झंडा राहुल गांधी और सोनिया गांधी की बात सुनेंगे। हमारे वर्कर बराबर अन्याय हुआ, थोड़े वर्कर इतना काम करे जैसा राजेंद्र रेड्डी है और जैसा भिक्षापति यादव है, वो जीतने गया मगर वो अलियंस में गया। वैसे लोगों के साथ बराबर आने वाले दिनों में एमएससी देते या चेयरमैन देते बराबर उनकी मेहनत आना भी फ्यूचर में खराब नहीं होगा। उसी वजह से हमारे सीनियर लीडर अहमद पटेल ने दोनों को भेजा है राहुल गांधी के तरफ से। हमारे डीके शुक्र और नारायण स्वामी मैं चाहता हूँ बराबर उन लोग समझा तो करेंगे और रिबल नहीं रहेंगे। आने वाले इलेक्शन में बराबर कांग्रेस की जीत होगी। मेरी इंदिरा विजय रथम 5 तारीख तक बराबर घूमता रहूंगा। केसीआर की हरकत झूठे वादे अब हमको सुनाते रहूंगा। कांग्रेस का झंडा आने वाले दिनों में 12 तारीख को सरकार बनेगी, बनेगी जो वादे करे किसानों के हित में, नौजवानों के हित में, बेरोजगारी के हित में, नौबजान बच्चों को फीस रिएम्बर्स में, हम सब वादे करें वो वादे पूरे करेंगे। आज राहुल जी भी बोले हम किसान का कर्जा 10 दिन में माफ करेंगे, मध्य प्रदेश में बोला यहाँ पर भी वैसे करेंगे, आते ही बराबर किसानों का 2 लाख माफ करेंगे, नौजवान जो बेरोजगार है उनको 3,000 देंगे और बुजुर्ग लोगों के वास्ते पेंशन 2,000 देंगे। ये कांग्रेस की जीत है। आने वाले दिनों में कांग्रेस की जीत होगी, जीत होगी, जीत होगी, ये महाकूटमी का जीत होगा। फायदा नहीं हुआ तो भाग जाते हैं। अब वो वैसे लोन से क्या मैं उनके बारे में बोलूं, चेयरमैन बने माल बना लिए उसके बाद भाग जा रहे हैं, तो आप ऐसे लोगों को क्या बोलते भैया। अब जो घर में रहते वो घर छोड़ के दूसरे घर में जाने वाले को क्या बोलते, एहसान फरमोश बोलते। ऐसे लोग हर पार्टी में रहते, गैस वाला जाता मगर जो ईमानदारी से रहता वो उसका बराबर फ्यूचर होता, वहां पर भी ऐसा झटका खाएंगे। फिर ये हिंदुस्तान पूरा एक ग्राउंड है, फिर के फिर कांग्रेस में मैं बहुत से लोगों को देखा, जब भी आवाज आती फिर आके जुड़ जाते, स्वागत माँ बहन को गिनते कांग्रेस का, आते स्वागत हम हमारे घर को आ गए बोलते। नाज़रीन सिर्फ 2 ही दिन बाद ईद मिलादुन नबी है जिसके ज़ेर एहतमाम जगह जगह पर तकारीब मुनक़िद की जा रही है। इसी सिलसिले में एक तकरीब नारायणपेट में मुनक़िद की गई जिसके मुंतज़िमीन हैं सैयद शाह गयासुद्दीन कादरी। इस तकरीब में मेहमान खुसूसी की हैसियत से सैयद शाह हशमीर हुसैनी ने शिरकत की। इस तकरीब में गरीब और मुस्तहकिम लोगों में राशन भी तकसीम किया गया। खवातीन भाइयों और बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह की बारगाह में शुक्रगुजार हूँ कि इसके नाते इस काम के लिए पसंद किया, तो इसको बहुत बड़ा कर्म है और इससे फखर है। हमने
ने शुरू किया था 2014 से स्कीम सोसाइटी का उसका पैकेजेस का अलहमदिल्ला अल्लाह के फजल करम से तरक्की करते आगे आप लोगों ने ताउन से याद रखिए कि जब तक ताउन है फॉर्म ना हो फॉर्म तरक्की नहीं कर सकती। फॉर्म का ताउन दूरी है गुलशन अहलिया ने नारायणपुर से गुजारिश है कि जो भी काम होता है दिन के लिए उसमें आप लोग आगे बढ़िए, न सिर्फ सोसाइटी में जो भी काम होता है बाकी बाद में इस मदरसे चलाए जा रहे हैं अब ताउन के उसमें अब उनका कम से कम मशवरा तो दीजिए ताकि हम फिर दो मुसलमान तरक्की का राज ये है कि हम लोग आपस में मशवरे करना छुट्टी ना तो बोल देना छुपा देना अगर कोई खामियाँ हैं तो ये कर देना ना ताकि छुपा के रखें प्रतिबद्ध शिकायत को मिलेगा ना तो अल्लाह के फजल करम से ये हमारे जो काम करता फुल करा अल्लाह ताला फूल करे ये दुआ करता हूँ। और जो लोग भी इसमें ताउन करें नामे दिनों में सुबह माली जिसमानी जैसा ये काम पैकेजेस का जो काम है जहाँ पर मामूली काम नहीं है आप लोग देख सकते हैं कि बतला काम है ये बेचारे जो जिंदा मेहनत करें मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी तरफ से जाति लोगों को शुक्रगुजार हूँ सोसाइटी की तरफ से तो शुक्र हो जाऊँ अपने जाति लोगों को शुक्रगुजार हूँ अल्लाह उनके घर खरीदे अल्लाह को और तरक्की नसीब करें और इस काम के सबसे भी अल्लाह उनकी मफ़त हम सब तरफ नसीब करे। अब हम तकरीबन तमाम चीज़ें बोल जाते हैं के तारुफ से इस माँ माँ रखा तारुफ से अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सच्चा में हम दुआ मुसलमानों के अल्लाह इज्जत आबू रखे ईमान हाफिज़ रखे आमीन आपकी सांस तक अल्लाह ईमान पर कायम रखे आमीन सांस की आपकी कर्म के बस सबकी सांस खत्म हो जाए ये दुआ करता हूँ। ऐसे मजालिस में शरीक हो जाए हुए और ऐसे कामों में हिस्सा लिया दीन के काम में बढ़ चढ़ हिस्सा लीजिए काम दीन का काम जब भी करेंगे उस दिन की अबदी है दुनिया में एतबार से तुम कुर्बान करेंगे तो दुनिया में खत्म हो जाएगी अबदी जो है ये दीन की खिदमत थी गरीबों को क्या हमारे क्या मैं कसम बोलते ये जैसा अल्लाह तला देना अदर जो है हम समझ नहीं सकते खसूस ये नीचे मेरे पैकेज के जो अदर है ये सरकार तो सड़क की याद में है अब वो जो देने वाले हैं हम उसका पहले उसका तस्वर नहीं कर सकते उसका तस्वर नहीं कर सकते कि क्या मिलने वाला है। तो इसलिए मेरी गुजारिश है कि ऐसे महासिल में जरूर जाइए दीन का मामला तो बेहतर कैसा लीजिए जहाँ भी कोई दीन की खिदमत हो जहाँ भी आप कोई चीज़ महसूस कराएं दीन के ताल्लुक से या लोगों के गुनूहत के ताल्लुक से तो आप फौरी अपने तौर पर दे सकते हो। साइबराबाद पुलिस की जानिब से एक प्रेस मीट मुनाकिद की गई जिसमें पुलिस ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि उन्होंने 9 अफराद की एक टोली को गिरफ्तार किया है जो नकली प्रोडक्ट्स बना रही थी और मल्टी लेवल मार्केटिंग के तहत लोगों के साथ धोखेबाजी कर रही थी। पुलिस ने इनके कब्जे से 40 लाख रुपए जब्त किए। ఇదంతా కరగ్ బాగా చదువుకొని కరగ్పూర్ వెళ్ళి మళ్ళీ అక్కడ కంటిన్యూ కాక వాళ్ళు వచ్చి ఈ కంపెనీ అంటే వాళ్ళు ఈ జాయిన్ కాకముందు ఒక రిసోర్స్ మనీ పవర్ అని చెప్పి ఒక ఆర్ఎంపి కంపెనీ ఉండేది ఇది అది కూడా సేమ్ మనీ సర్వీస్ స్కీమ్ కంపెనీ అది కూడా ఇలాంటి ప్రొడక్ట్స్ని డీల్ చేసేది సో అక్కడ జాయిన్ అయిన తర్వాత అక్కడ ఇది మొత్తం అక్కడ ఉన్న ఫ్రాడ్ ఎట్లా చేయాలి ఎట్లా నేర్చుకున్నారు ఎట్లా ఈ మల్టీ లెవెల్ మార్కెటింగ్ ఎట్లా ఈ స్కీమ్ నేర్పించాలి మనం ఎట్లా ఏ సాఫ్ట్వేర్ రన్ చేయాలి ఎట్లా స్కీమ్ లాంచ్ చేయాలని చెప్పి అక్కడ మొత్తం నేర్చుకుని వచ్చి ఈ ఒక 2 ఇయర్స్ బ్యాక్ ఈ కంపెనీ పెట్టడం జరిగింది. ఆర్ఎంపి కంపెనీలో వాళ్ళు అక్కడ ఉన్నప్పుడు వాళ్ళు మళ్ళీ అక్కడ చూశారు వాళ్ళ ప్రొడక్ట్స్ బాగాలేదు వాళ్ళ సిస్టమ్ బాగలేదు అని చెప్పి మళ్ళీ ఒక ఎంఐ లైఫ్ స్టైల్ మార్కెటింగ్ కంపెనీ అని చెప్పి చెన్నైలో ఆ చెన్నైకి వెళ్ళి అక్కడ ఆ కంపెనీస్ కూడా జాయిన్ అయినారు ఆ కంపెనీస్ జాయిన్ అయ్యి అక్కడ కూడా నేర్చుకున్నారు ఈ మొత్తం ఎట్లా ఈ మల్టీ లెవెల్ మార్కెటింగ్ డైరెక్ట్ సెల్లింగ్ చేయాలని చెప్పి అక్కడ వచ్చిన తర్వాత మళ్ళీ మనమే ఒక కంపెనీ పెడితే బాగుంటుంది చెప్పి ఉద్దేశంతో వీళ్ళందరూ కలిసి ఈ ఒక్క కంపెనీ స్టార్ట్ చేయడం జరిగింది. ముఖ్యంగా A3 ఉన్నారు ఈయన మొహమ్మద్ ఇసాక్ అని చెప్పి ఆనే ఈ మొత్తం ఈ కంపెనీకి ఫైనాన్స్ చేయడం జరిగింది. ఈజ్ అ ఫాదర్ ఆఫ్ రిజ్వాన్ యూనిస్ ఆమె ద్వారా ఈ కంపెనీ మొత్తము స్టార్ట్ చేయడం జరిగింది. సో ముఖ్యంగా వాళ్ళు కూడా సేమ్ ఇప్పుడు నేను చెప్పినట్టు రెండు మెయిన్ మనము ఈ హెల్త్ ప్రొడక్ట్స్ ఉంటే మనం బాగా అమ్ముడుపోతామని చెప్పి మీరు అంతకుముందు ఫ్యూచర్ మేకర్లో చూస్తుంటారు అంతకుముందున్న కొన్ని మల్టీ లెవెల్ మార్కెటింగ్ కంపెనీస్ ఈ హెల్త్ పైన దానికి మీకు 1 crore 18 lakhs రూపీస్ వస్తుందని చెప్పి ఆశ పెట్టడం జరిగింది. సో మొత్తం ఈ పైన మనం ప్రైస్ ఇచ్చారు మనీ సర్వీస్ స్కీమ్స్ బ్యాలిక్ యాక్ట్ పెట్టేసి 420 కేస్ పెట్టేసి అదేవిధంగా ప్రైస్ మన డ్రగ్స్ అండ్ మ్యాజిక్ అబ్జెక్షనబుల్ అడ్వర్టైజ్మెంట్ యాక్ట్ ఆఫ్ 1954 ఈ 3 చట్టం కింద మనము కేసు బుక్ చేయడం జరిగింది. ఈ దగ్గరించి దాదాపు 40 lakhs రూపీస్ బ్యాంక్ అకౌంట్ నుంచి సీజ్ చేయడం జరిగింది. ఇంకా మన ఇన్వెస్టిగేషన్ సాగుతుంది. ప్రజలందరూ కోరేది అంటే
ఇలాంటి స్కీమ్ నమ్మొద్దు, ఎవరు కూడా ఇలాంటి ఎన్రోల్మెంట్ స్కీమ్ ఇలాంటి నాసరికం ప్రొడక్ట్స్ పెట్టి మీరు ఏదో మంచి ప్రొడక్ట్స్ అని చెప్పి పెట్టే స్కీమ్ నమ్మొద్దు. అది కాకుండా ఎక్కడైనా మీరు ఏమో చేసేది ఉంటే మీరు రికగ్నైజ్ డ్రగ్స్ వాళ్ళ నుంచి కానీ మెడికల్ నుంచి రికగ్నైజ్ ఉందా, గవర్నమెంట్ రికగ్నైజ్ చూడాలి కానీ ఏదో హెల్త్ ప్రొడక్ట్స్ బ్యూటీ ప్రొడక్ట్స్ అని చెప్పి గుడ్గా నమ్మొద్దు అని చెప్పి నేను ప్రజలందరూ కూడా కోరుతున్నాను. आखिर में एक बार फिर सुर्खियां। पेट बशीराबाद पुलिस ने एक शख्स को किया गिरफ्तार जिसने अपने ही माली के 75 लाख रुपए किए थे चोरी। कांग्रेस पार्टी के पास है कल तक का मौका, अगर वो उन्हें सीटें नहीं देंगे तो वो उन्हें हरा देंगे। यादव कमेटी का कांग्रेस पार्टी को चैलेंज। देवारा कुंडा से बीजेपी उम्मीदवार को टिकट न मिलने पर बीजेपी कारकुनान ने किया नाराजगी का इजहार। अगर हम जीतेंगे तो किसानों के सभी मसाइल हल कर दिए जाएंगे, बीजेपी रुकने पार्लियामेंट बंडारू दत्तरिया का बयान। और शाह इनायतगंज पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर एम राजू को रिश्वत लेते हुए एसएपी ने रंगे हाथों किया गिरफ्तार। हाईटेक न्यूज में फिलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, देखते रहिए हाईटेक टीवी। अल्लाह हाफिज। दोस्तों, आज आप सभी के लिए है एक खुशखबरी। अब आप आपका मनपसंद चैनल हाईटेक टीवी देख सकते हैं HTS, RVR डिजिटल, चॉइस नेटवर्क पर। इसके अलावा आप हमारे न्यूज अपडेट्स और प्रोग्राम्स देख सकते हैं फेसबुक और यूट्यूब पर। लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कीप वॉचिंग हाईटेक टीवी।